असलम बहुत अच्छी खबर के साथ मैं अफगान सदर ने भारत को से बिल्कुल आउट कर दिया। तमाम तालिबान के दो हजार कैदी रहा करने का ऐलान आइंदा हफ्ते इंट्रा अफगान मुजाकर शुरू हो जाएंगे मुल्ला बरदर डॉक्टर अब्दुल्ला और दीगर अहम अफराद की कतर के नुमाइंदा खसूसी डॉक्टर मल्लक बिन माजिदुल कहतानी से मुलाकातें पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भारत को अफगानिस्तान से आउट कर दिया तालिबान ने तालिबान और अफगान तमाम कैदियों को रहा करने के मादे पर पहुंच गए हैं जिसके बाद जल्द शुरू हो जाएंगे इस जमन में डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला समेत दीगर शख्सियात ने कतर के नुमाइंदा खसूषी डॉक्टर बिन अब्दुल मालिक अल कहतानी से मुलाकातें की जिसके बाद मुला बर ने डॉ अब्दुल्ला अब्दुल्ला के साथ भी मुलाकात की और उन्हें मुजाक शुरू करने का अंदिया दिया दस्तियाब इलात के मुताबिक अफगानिस्तान में अमन का मसला हल होने के आखिरी मलहे में दाखिल हो गया है आइंदा एक, एक हफ्ते में अफगानिस्तान के हवाले से पूरी दुनिया को बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है जिसके नतीजे में अफगानिस्तान में मुकम्मल जंग बंदी का ऐलान किया जाएगा काबुल में मौजूद जराबिक अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी के साथ पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा आई एस आई के लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद और दीगर आला हु ने अफगानिस्तान के मसले के हल के लिए अफगान सदर डॉक्टर अशरफ वनी से मुलाकात की और अमन के लिए किरदार अदा करने के लिए यकीन दिलाया जिसके बाद अफगान सदर ने गुजशतर रोज जुमे को अफगान तालिबान के बाकी आइंदा दो हजार कैदियों को भी रहा करने का ऐलान कर दिया जबकि तालिबान के पास अफगान हुकूमत के सिर्फ छियासी कैदी रह गए हैं लेकिन इन कैदियों ने अपने घरों को जाने से इनकार कर दिया है और नतीजा खैज मुआ तक तालिबान से अपने पास रखने की दरवास्त की है जिसको मंजूर कर लिया गया है अफगान सदर ने दो हजार तालिबान कैदियों को रहा करने के साथ साथ पाकिस्तानी हुकाम को यकीन दहानी कराई कि वो आइंदा हफ्ते एक बड़ा ऐलान करेंगे जो अफगानिस्तान के हवाले से अहम होगा दस्तियाब अतला के मुताबिक पाकिस्तानी फौज के सुपर सलार ने खत में क्या अमन के लिए एक वाजूबा अफगान सदर के सामने रखा और उन्हें बताया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान को अपना हिमसाया मुल्क होने के साथ साथ अपना भाई भी समझता है माजी में और अब भी जो इल्जाम लग रहे हैं ये सिलसिला खत्म होना चाहिए और तो जो तफुजात हैं पाकिस्तान उसे खत्म करने के लिए तैयार है दूसरों के कहने पर इल्जाम लगाने से अफगानिस्तान में अमन नहीं आएगा जो मौका अफगान हुकूमत के पास आया है इसे गा गवाना नहीं चाहिए अफगान जंग के की पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कीमत चुकाई है गुजस्तर चौदह वर्षों में सत्तर हजार हैं जबकि दस हजार से, से उन्होंने इसके बावजूद पाकिस्तान अफगानिस्तान में तामीर नो और अमन चाहता है पाकिस्तान को अफगानिस्तान के अंदर किसी मखसूस ग्रुप को लाने किसी शख्स को लाने में कोई दिलचस्पी नहीं अफगान हुकूमत के पास अगर मौका है कि अगर कोई शिकवा कोई इल्जाम हो तो उसे पेश किया जाए और इस, इस मसले को हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए जराया के मुताबिक अफगान सदर ने अमन के लिए जनरल बाजवा के किरदार की तारीफ की और उनसे दरखास्त की वो पाकिस्तान अफगानों के दरमियान सुलह कराए और इस किरदार को जारी रखे तमाम अफगान पाकिस्तानियों के साथ सुलह चाहते हैं जराया ने बताया की अफगान सदर ने तस्लीम किया की कोरोना वायरस के, के दौरान अफगानिस्तान को सिर्फ पाकिस्तान की जानब से ही बजरिया जमीनी रास्तों से मदद मिली लिहाजा पाकिस्तान अफगानिस्तान में क्या अमन में अपना किरदार अदा करे अफगान नेहानी कराई कि भारत को ना, भारत को सिर्फ सफारती महदूद रखा जाएगा और अब भारत के साथ अफगानिस्तान के दीगर सिक्योरिटी मामला पर बात नहीं की जाएगी जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारत की जानी से बलोचि के फरारियों को मदद देने और दीगर मामला में भी बात की और अफगान सदर ने तमाम उमर पाकिस्तान के मुताबिक हल करने की यकीन दहानी कराई दूसरी जानी जल्द खलीलजाद ने कतरी हुआ के साथ मुलाकातें की है और कहा है कि अफगानिस्तान में फैसला कौन अमन माहे के लिए इसी हफ्ते बैनवा अगवान मुजाकर शुरू हो जाएंगे और दो हजार तालिबान कैदी भी जल्द रहा हो जाएंगे जल्द अफगानिस्तान की तारीख का नया बाप शुरू होगा जुलमजा से मुलाकात के बाद अब्दुल गनी और बरदर और उनके कुछ साथियों ने कतर की अहम शख्सियतलक बिन माजिद अल कहानी से मुलाकात की और उन्हें बताया कि तालिबान मुजाकर के लिए तैयार है जिस पर डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने भी कतर में डॉक्टर मोलक बिन माजिद से मुलाकात की है डॉक्टर अब्दुल्ला के मुताबिक किस्मत अल ने एक अखबार को बताया कि अलकानी का अफगान तालिबान और अमेरिका के दरमियान माहे में बुनियादी किरदार रहा है लिहाजा अब ये उम्मीद हो चली है कि अफगानिस्तान के, के हवाले से बहुत बड़ी पेशे रफ्त होने का है। इस जब पाकिस्तान ने बुनियादी किरदार अदा किया अफगान तालिबान ने एक अखबार को बताया कि तालिबान ने तमाम अफगान सिक्योरिटी अलगा रहा कर दिए हैं ताहम छियासी अफरा ने बैन अफगान मजाक शुरू करने और माहे से पहले अपने घरों को वापिस जाने से इनकार कर दिया है इनका कहना है कि इनको नुकसान पहुंच सकता है इसलिए जब बैन अलगवान मुजाक शुरू हो जाएंगे तो वो अपने घरों को वापस चले जाएंगे अफगान तालिबान ने इस हवाले से अफगान हुकूमत की मुजाकती टीम को भी आगाह कर दिया है मिलते हैं अगली खबर के साथ मुझे इजाज़त दीजिए अल्लाह